सो हेलो गाइस, एक ये थोड़ा सा अपना गाड़ी का देता हूँ मैं आप लोगों को राइड रिव्यू। क्लासिक एमरल्ड ग्रीन। और चलो इसका एक राइड रिव्यू लेते हैं। और प्योर साउंड है भाई, इसका एक राइड रिव्यू लेना बढ़िया सा। तो भाई देख रहे हो जरा भाई, ऐसे भागती है ना, ऐसे भागती है। हाय हाय भाई, क्या बनाई है यार रॉयल एनफील्ड ने ये बाइक, मज़ा आ गया। और साउंड सुनो भाई आप इस गाड़ी की। पहली बात तो भाई, जो लोग ये लेना चाह रहे हो ना, वो भाई आँख बंद करके लेना। कहाँ देख रहा है यार, मिलते हैं ऐसे ऐसे भाई, देख रहे होगे आप, कोई दिक्कत नहीं। हाँ मज़ा आ गया।